मैं संतोष यादव आप सबका आभा परिवार में स्वागत करता हूँ। प्रिय भाई बहनों और मेरे फ्रेंड, आज हम बात करने वाले हैं नेचर के ऊपर। नेचर को हम कैसे बचाएं। देखो, दुनिया में जो नेचर है उनको बचाना ये हम सब का कर्तव्य है, क्योंकि नेचर को हम जिस तरह से कहीं कहीं आपने देखा होगा कि बहुत अच्छा जंगल था और वो जंगल को कट करके आज वहाँ बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग ये है बनाई है कि लोगों को रहने की सुविधा हो। ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी भी है, पर उसके साथ ही ज़रूरी है वो पेड़ जो सरकार और गवर्नमेंट हमें बताती है कि अगर आप पेड़ काटते हो तो आपको पेड़ लगाना है। तो उसके अगेंस्ट बिल्डर कहीं और भी पेड़ लगा सकते हैं जितने उन्होंने काटे हैं, तो उसके हिसाब से वो पेड़ लगाते हैं, अच्छी बात है। पर मेरी एक ऐसी सोच है कि ये नेचर को हम अगर बचाएंगे तो हम खुद भी बच सकते हैं। नेचर हमारे जीवन का एक अंग है, उससे हम दूर नहीं रह सकते। तो जैसे कि मैंने छोटा था और एक स्कूल में वृक्षारोपण ऐसा एक दिन मनाया गया और उसमें कहा गया कि देखो आप बच्चों, आज आपको स्कूल में छोटे छोटे पेड़ दिए जाएंगे और उसको आपको जहाँ कहीं भी खाली जगह मिले, आपको ऐसा लगे जहाँ किसी को नुकसान नहीं हो रहा है और जगह अच्छी है और वहाँ आप उसको पानी डाल सकते हो, स्कूल में आने के बाद थोड़ा सा ध्यान दे सकते हो, ऐसे जगह पर आप लगा दीजिए और वहाँ पानी दीजिए, उसे ध्यान दीजिए। अगर आपकी स्कूल 9 महीने है, 10 महीने चल रही है, क्योंकि अप्रैल और मई में 2 महीने स्कूल बंद होती है, तो ये हमें जून जुलाई बरसात के समय में दिया ताकि उन्हें बरसात का भी पानी मिले और बाद में थोड़े बच्चे लोग उन पे ध्यान भी दें। तो उस तरह हमने क्या किया, मेरे दोस्त ने और मैंने, हमने सब जगह ढूंढा तो हमें एक जगह मिली कि यहाँ लगा सकते हैं। पर दोस्त बोलता है मेरे को दूसरी जगह नहीं है, तो मैं क्या करूँ। तो मैं बोला ठीक है, हम दोनों वो पेड़ को, छोटे थे और कहा हम दोनों यही लगाएंगे। तो हम दोनों ने बचपन में वो दोनों पेड़ को लगाए और हमने बारिश के दिन में वो अच्छा 2-3 महीने में अच्छा बढ़ने लगा। फिर हमें बरसात को पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि उसको जड़ पकड़ लिया था 3-4 महीने में। और आज मैं स्कूल किस तरफ कभी जाता हूँ तो देखता हूँ बहुत बड़ा वृक्ष है और उसके साथ दूसरा वृक्ष भी है और हमारे दोनों दोस्तों का वो पेड़ आज भी खड़ा है। तो मुझे बहुत खुशी होती है कि वो पेड़ आज हमने लगाया है। तो मैं कभी कभी सोचता हूँ कि हमारे दुनिया में जितने भी लोग हैं उन्होंने एक संकल्प करना चाहिए। हम भारत के हैं तो भारत में 130 करोड़ लोग हैं। अगर हर लोगों ने मन में सोचा कि मैं एक पेड़ को लगाऊंगा और उसको मैं देखभाल करूंगा, हर दिन एक 10-15 मिनट जाके उनको पानी देना है, वो बरोबर है या नहीं, टेढ़ा हुआ है, कोई गिरा है, इसका ख्याल रखेंगे और ऐसी जगह लगाएंगे जहाँ किसी को नुकसान नहीं है, तो आप वहाँ वो पेड़ को लगाकर आप उसका देखभाल कर सकते हैं ताकि उस पेड़ को आप लगाने के बाद वो जब बढ़ जाएगा तो एक आपका कर्तव्य होता है कि आपने एक पेड़ लगाया आपके जीवन में। 130 करोड़ लोगों ने अगर सोचा तो बहुत अच्छा इस संसार में पेड़ आएंगे और एक हरियाली होगा और नेचर को भी हम बचा पाएंगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप भी आपके जीवन में कहीं भी चांस मिलता है आपको तो एक पेड़ ज़रूर लगाना और उस पर ध्यान देना और उसको बढ़ाना। दूसरा चीज़ है, मैं एक कभी कभी देखता हूँ कि रास्ते में कभी कभी स्कूटर से जा रहा हूँ, हीरो होंडा से जा रहा हूँ और पता चला कि रास्ते के बीचों बीच कोई पत्थर है, तो मैं आगे जाके गाड़ी रोक देता हूँ और फिर से चल के आकर देखता हूँ कि गाड़ी नहीं है, तो बीच का रास्ते का पत्थर उठा के बाजू में फेंक देता हूँ ताकि किसी की बैलेंस न सटके अचानक और बहुत दुर्घटना नहीं हो। इसलिए और तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि ये सब चीज़ हमारा सब लोगों ने करें। आपका टाइम जाएगा, थोड़ा आपको लेट होगा, लेकिन घर पे जाके भी थोड़ा लेट होगा तो कोई नुकसान नहीं, पर एक जान बचा सकते हैं। हमें पता नहीं है, शायद वो पत्थर से अगर कोई दूसरा आदमी आके टकराता है और कुछ हो गया दुर्घटना, तो शायद हमारे मन में आत्मा ने बोला होगा कि ये पत्थर को हटा और हमने उनका सुना नहीं और दुर्घटना हुई होगी। तो हमें जब पता चलेगा तो हमें बहुत बुरा लगेगा कि अगर मैं वो पत्थर हटाता तो इसलिए हमें हमारे आत्मा के अंदर जो हमें आवाज़ देते रहते हैं, पवित्र आत्मा, मैंने हमेशा बोला है, उसकी सुनना चाहिए। तीसरी एक चीज़ है, कभी कभी हम देखते हैं कि हम कहीं रहते हैं और हमारा सोसाइटी में जा रहे हैं या कहीं चाली में हम लोग जा रहे हैं,
कभी कभी चूहा मरा पड़ा हुआ रास्ते में दिखेगा, कभी टॉयलेट किया हुआ रहेगा कोई, तो हमें वो देख के हमारा मन खराब हो जाता है। तो उस लिए हम क्या कर सकते हैं? क्या उस चूहा को हम उठा के, मरे हुए चूहा को कहीं कचरे के डब्बे में सही से फेंक सकते हैं क्या? ये हम करना चाहिए ताकि 10 लोग वहाँ से जाएगा, उनका मन खराब नहीं हो सकता है। तो अगर कुत्ता है या कोई टॉयलेट गंदा किया है तो कोशिश करना चाहिए मट्टी या कुछ ऐसा डाल के, या ऐसा कोई पत्थर रखे जो किसी का नज़र ना जाए, मिट्टी डालने से वो ख़राब ना हो जाए, और वहाँ कोई पत्थर लगा दे ताकि सामने वाले को पता चले यहाँ पाँव नहीं रखना है। तो इससे बहुत सारे लोगों का मन खराब नहीं होगा। तो ये हमारा कर्तव्य है कि हम लोग नेचर को कैसे बचाए, लोगों के हृदय को कैसे बचाए। तो ये 2 चीज़ आज बजा रहा हूँ, पर ये दोनों चीज़ हम सबके लिए बहुत ज़रूरी है। और मेरी एक छोटी सी विनती है कि आप ज़रूर एक पेड़ आपको कहाँ जगह मिलती है उसको ढूंढो और वहाँ लगाओ और उसका देखभाल करो, उसको बढ़ने दो। धन्यवाद, आपने मेरा 2 बात सुनते हो, अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हो। गॉड ब्लेस यू, थैंक यू।